بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد معزز اساتذہ کرام اور میرے نہایت واجب الاحترام طالب علم دوستوں اور بھائی, ہمارا 3 دن کا خیبر پختونخوا کا دورہ تھا اور آج کسی وجہ سے مجھے واپس پنڈی جانا تھا, تو میں نے پرسوں یہاں مولانا منظور صاحب جو ہمارے ضلع نوشہرہ اتحاد اہل سنت والجماعت کے امیر ہیں ان سے گزارش کی کہ آپ جامعہ ابو ہریرہ رابطہ کریں, مولانا عبد القیوم حقانی صاحب اگر ادھر ہوں تو ان کی زیارت کرتے ہیں. تو انہیں رابطہ کیا تو انہوں نے بتایا کہ مولانا عمرے پر تشریف لے گئے ہیں, ان کے بیٹے اور اساتذہ ادھر ہی ہیں. تو پھر میں نے ان سے گزارش کی چلو اگر مولانا نہیں ہے تو ان کی اولاد سے ملیں گے, اساتذہ سے ملیں گے, طلباء کی زیارت کریں گے اور ادارہ دیکھیں گے. یہ ادارے اور مدارس ہمارا سرمایہ ہے, ہر آدمی اپنے سرمایہ کو دے کر بہت خوش ہوتا ہے اور یہ ایمان کا تقاضا ہے کہ اہل علم کو اور علم کی بہاریں دے کر بندے کو خوش ہونا چاہیے, تو اسی غرض سے یہاں پر آئے. تو مولانا قاسم صاحب کے بیٹے ہیں اور اساتذہ ہیں, تو انہوں نے فرمایا کہ طلباء میں تھوڑی سی گفتگو بھی ہو جائے. میں یہ سوچ رہا تھا کہ کس موضوع پر آپ کی خدمت میں گزارشات پیش کروں, تو پھر اچانک میرے دل میں ایک بات آئی کہ بانی دارالعلوم دیوبند حضرت مولانا محمد قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ دیوبندیت اور دارالعلوم دیوبند کے بانی ہے. ہمارے یہاں جامعہ ابو ہریرہ سے جو رسالہ جاری ہوتا ہے اس کا نام بھی القاسم ہے, مولانا کے بیٹے کا نام بھی ماشاءاللہ مولانا قاسم ہے. تو میں ان سے مزاح میں پوچھ رہا تھا کہ رسالے کا نام آپ کی نام کی وجہ سے ہے یا نانوتوی کی وجہ سے, تو انہوں نے فرمایا نہیں ہمارا رسالہ بھی ان کے نام پر ہے اور میرا نام بھی ان کے نام پر ہے. تو میں نے پھر مناسب سمجھا کہ چلیں اسی عنوان پہ تھوڑی سی بات کرتے ہیں. قاسم العلوم والخیرات مولانا محمد قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ کو آپ ذرا سمجھیں. مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ کیا تھے, توجہ رکھنا, میں نے بات بہت لمبی نہیں کرنی, مختصر بات کرنی ہے کیونکہ آگے ہم نے وہ حقانیاں پہنچنا ہے. ہمارا وہاں بیان 12 بجے طے تھا آج, لیکن وہ کل ہی پتہ چلا کہ مولانا کے بھتیجے ایکسیڈنٹ میں شہید ہوئے ہیں, تو غالباً 11 بجے ان کا جنازہ ہے, تو اس لیے ہم کوشش کریں کہ جنازے کے اندر پہنچیں. میں اختصار سے بات کرتے لگا مولانا محمد قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں. حکیم الامت مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے کہ مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ کی خوبی یہ ہے کہ وہ منقول کو معقول اور معقول کو محسوس بنا کر پیش کرتے ہیں. الفاظ سمجھنا, منقول کو معقول اور معقول کو محسوس بنا کر پیش کرتے ہیں, یہ مولانا کی خوبی تھی. منقول سے مراد قرآن کریم اور احادیث, یہ منقولات ہیں, ان کو عقلیات کی روشنی میں پیش کرتے, معقول بناتے کہ صرف یہ نہیں کہ قرآن میں یوں ہے, وہ یوں عقل سے ثابت کرتے قرآن میں یوں کیوں ہے, یہ نہیں کہ حدیث میں ہے, یہ حدیث میں حکم کیوں ہے, احکام کے علل بیان فرماتے عقل سے اور پھر عقلیات کو یوں سمجھاتے کہ جیسے بندہ آنکھوں سے دیکھ رہا ہے یوں پیش فرماتے. تو یہ مولانا نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ کی خوبی تھی کہ منقول کو معقول اور معقول کو محسوس بنا کر پیش فرماتے, اور جس قدر خدا نے علم دیا اس سے بڑھ کر شاید خدا نے ان کو تواضع بھی عطا فرمائی. اور مولانا کے اس منصب کی بشارت کب ملی ہے, حکیم الامت مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ خطبات میں میں نے پڑھا ہے, ارشاد فرماتے کہ ابھی تک مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ معروف عالم اور بہت بڑے آدمی نہیں تھے. حضرت سید الطائفہ حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ سے بیعت ہوئے, حاجی صاحب نے ایک دفعہ فرمایا کہ مولوی قاسم باقی لوگ خطوط لکھ کے اپنے احوال بتاتے ہیں, تم میرے مرید ہو, تم حالات کیوں نہیں بتاتے؟ تو مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت گزارش کی کہ میں اپنے حالات کیا لکھتا ہوں, جب میں ذکر شروع کرتا ہوں تو میرے اوپر ایسے بوجھ پڑتا ہے جیسے میرے سر پہ کسی نے پتھر کی چٹان رکھ دی, میں تو ذکر ہی نہیں کر سکتا تو حالات کیوں بتاؤں گا. اب ہم جیسا کوئی بندہ ہوتا تو سمجھتا بہت بری حالت ہے. حکیم الامت تھانوی نے یہ اس پر واقعہ بیان کیا کہ حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ کتنے بڑے آدمی تھے اور ان کی فراست ایمانی کتنی بڑی تھی. حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ فرمانے لگے مولوی قاسم اگر تمہاری یہی حالت ہے تو پھر تمہیں مبارک ہو, جب تم ذکر کرتے ہو
तो यूं बोझ महसूस होता है जैसे सर पे पत्थर की चट्टान रख दी गई है। ये हालत है, तुम्हें मुबारक हो। क्यों? फरमाया इसका मतलब ये है, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उलूम नबुव्वत का फैज तुम्हारी तरफ मुंतकिल कर दिया है। और ये हाजी साहब ने ये इस्तेमाल कैसे किया, जरा ये भी आप समझें। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब वही आती थी तो हजूर पे बोझ पड़ता था, सर्दी होती तो गर्मी की वजह से पेशानी पर पसीने आ जाते, ऊँटनी पर सवार होते तो वही होती तो बोझ की वजह से ऊँटनी बैठ जाती, किसी की गोद में सर रख के लेटे हैं वही आती तो यूं महसूस होता कि रान टूटने लगा है। ये वही का बोझ था और शिकल था जो पैगम्बर ने उठाया है। और सही बात यह है, अगर बराए रास्त कुरान करीम हमें मिलता तो शायद हम ना उठा सकते। ये रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीने मुबारक पे खुदा ने कुरान उतारा और उसके बाद उम्मत को मिला है। बराए रास्त कुरान उठाने की हमें तहम्मुल ही नहीं था। खुद कुरान करीम का ऐलान है, लो अनजलना हाजल कुरान अला जबल लरईतहु खाशिया मुतसद्दिया मिन खशियतिल्लाह। अगर ये कुरान पहाड़ पे उतारते वो टुकड़ों में बट जाता। ये जमाल नबुव्वत की बरकत है कि पहले कुरान हजूर के सीने पर आया, बोझ हजूर ने खुद उठाया है और जमाल नबुव्वत की बरकत से कुरान इतना आसान हुआ कि जामे अबू हुरैरा की 8 साल की बच्ची भी सीने में कुरान उठा रही है। ये हजूर के जमाल की बरकत है। मैं इस पर तफसीली बात नहीं करता, इससे हजरत कारी हकीमुल इस्लाम कारी मोहम्मद तैयब रहमतुल्लाह अलैह की मुफस्सल बहस आप खुतबात हकीमुल इस्लाम में पढ़ें तो उस पर आपको इसकी ना मज़ेदार गुफ्तगू मिलेगी। इस तरह कैसी गुफ्तगू है, मैं बता क्या रहा था। इससे हाई साहब ने इस्तेमाल फरमाया कि जब हजूर पा सल्लम पे उलूम वही उतरते तो बोझ महसूस होता, अगर ये कैफियत है तो तुम्हें मुबारक हो, उलूम नबुव्वत का फैज तुम्हारी तरफ मुंतकिल हो रहा है। तो मौलाना कासिम रुतबा रहमतुल्लाह अलैह ये कासिम उलूम वल खैरात थे, उलूम भी फैलाए हैं और दुनिया में हिकमतें भी मौलाना नुतवी ने फैलाई। हजरत के उलूम का जो तरस था मैंने उसका खुलासा बयान किया। मुबासा शाह जहानपुर के नाम से बड़ा मारूफ मुनाजरा हजरत का, हजरत एक मुनाजरे पर तशरीफ ले गए मौलाना कासिम नुतवी रहमतुल्लाह अलैह। मुनाजरे का सफ़र था, दारुम देवबंद से पैदल चले और वहाँ पहुँचे। आदत मुबारक ये थी कि लुंगी पहनी होती, खदर का कुर्ता होता, देखने वाला मौलवी भी नहीं समझता, देखने वाला समझता कोई जुलाया है, हालांकि बहुत बड़े आलिम थे। जब वहाँ मुनाजरे के लिए पहुँचे मौलाना नुतवी के उलूम देखना तो हिंदू पंडित कहने लगे मौलाना कासिम नुतवी साहब से कि आप गुफ्तगू पहले करें। मौलाना कासिम नौतवी रहमतुल्लाह ने फरमाया, मैं उस नबी का उम्मती हूँ जो खातमुन नबीयीन है, तुम्हारी बारी पहले है, मेरी बारी बाद में है। तो उन्होंने कहा, हजरत हम दलाइल से बात नहीं कर रहे, आप नेक आदमी हैं, हम बरकत के लिए चाहते हैं कि आप बड़े हैं, पहले गुफ्तगू फरमा लें। अब हजरत का फिर जवाब सुने, फरमाया चलो मैं कुछ गुफ्तगू पहले करूँगा कुछ बाद में करूँगा। क्यों? मैं उस नबी का उम्मती हूँ जो अव्वल भी है आखिर भी है, कुछ पहले कुछ बाद में। तो उन्होंने कहा, जी दलाइल से तो हमारा मुकाबला ही नहीं है, हम तो आप ऐसे अजमत के लिए कहते हैं और आपको हम इकराम के लिए कहते हैं, प्रोटोकॉल देना चाहते हैं, आप पहले बात करें। तो मौलाना फरमान लगे कि तुम मेरी बात समझे नहीं हो, मैं चाहता हूँ कुछ गुफ्तगू तुम भी कर लो, अगर गुफ्तगू मैंने पहले कर दी वो गुफ्तगू अव्वल भी होगी गुफ्तगू आखिर भी होगी, उसके बाद तुम बात कर नहीं सको, इसलिए मैं कहता हूँ जो दलाइल देना चाहते हो तुम दे लो। उन्होंने फिर इसरार किया। फिर मौलाना कासिम नौतवी रहमतुल्लाह अलैह ने 3 घंटे फलसफा बिजात और बिल अर्ज की बुनियाद पर वजूद इलाह पे दलाइल देते हुए तादुद आलिया का इनकार जब साबित किया तो गुफ्तगू करके बैठे तो सालिस पुकारता रहा, कोई हिंदू पंडित गुफ्तगू करने के लिए खड़ा ना हुआ। फिर सालिस हिंदू ने फैसला किया, उसने कहा आज कासिम नौतवी इंसान नहीं, इंसान की जबान पे इल्हाम का फरिश्ता बोल रहा था। ये हजरत इतने बड़े आदमी थे मौलाना नौतवी राम, हमने खुद नहीं ना समझा इसलिए आगे फितने पैदा हुए हैं। बरेलवी ने नहीं समझा तो फतवे ठोक दिए, ममाती ने नहीं समझा तो इनको जाहिर और कुरान का मुखालिफ कह दिया। अल्लाह हमें समझने की तौफीक अता फरमाए। मैं बात खुली खुली कहता हूँ, मैंने दरमियान में बात नहीं रखनी ताकि आप नाराज भी ना हो, खुशी से गुफ्तगू से मात फरमाए। मौलान गुफ्तगू फरमा ली, किसने गुफ्तगू ने की, फातह बन गए, नीचे उतरा स्टेज से। हज़रत नौतवी रहमतुल्लाह के पास फिर हिंदू पंडित था, एक और हमला किया। और हमला क्या किया? उन्होंने कहा, हजरत अगर आप हिंदू होते, अगर आप हिंदू में पैदा होते, आप इतने बड़े आदमी हैं कि दिल्ली के एक एक चौक पे बुत बनाकर तुम्हारी पूजा की जाती, मुसलमान तुम्हारी कदर नहीं कर सके। ये बहुत बड़ा हमला था। मौलाना नौतवी रहमतुल्लाह अलैह से अब इसका जवाब सुने। मेरी आदत है कि मैं किसी भी जगह पर हूँ तो चिट इदारे वालों के हवाले करता हूँ, मुनासिब समझे तो मैं जवाब दूँ, ना मुनासिब समझे तो न दूँ। हर इदारे की अपनी पॉलिसियाँ होती हैं।
मैं किसी भी इदारे पर अपना शौक मुसलत नहीं करता, उनकी पॉलिसियों का बहुत ख्याल करता हूँ, इसलिए कि हमने दोबारा भी आना होता है। पूछो बाजरा समझ रहा। तो हिंदू पंडित ने क्या कहा, आप इतने बड़े आदमी हैं, अगर हिंदू में पैदा होते तो दिल्ली के एक एक चौक पे तुम्हारा बुत बनाकर तुम्हारी पूजा की जाती। मौलाना नौतवी का जवाब सुने, फरमाने लगे तुम इसलिए बुत बनाकर पूजा करते कि तुम्हारे अंदर कासिम होता जो कोई नहीं, या खत्मे नबूवत की बरकत से इतने कासिम हैं कि मुसलमान किस किस का बुत बनाकर पूजेंगे। या एक कासिम तो नहीं है ना, या तो गली गली में कासिम है हजूर खत्मे नबूवत की बरकत से, ये किस किस का बुत बनाकर पूजेंगे। इतने बड़े आदमी थे मौलाना कासिम नौतवी रहमतुल्लाह। और आदत क्या थी, मनकूल को माकूल और माकूल को इस पर एक मिसाल समझे। मिसालें तो कई हैं, मैं अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है, अगर नौतवी के फलसफे में गुफ्तगू करूँ ना तो आप अशश कर उठेंगे। ताज़ीर उन्नास में आखिर दुनिया पेश करूँ, आब हयात पेश करूँ, क़िबला नुमा पेश करूँ, आप देखें नौतवी के उलूम हैं कैसे। मैं इस पर जितना खुदा का शुक्र अदा करूँ कम है कि ताज़ीर उन्नास अदकारी तैयब रहमतुल्लाह अलैह ने भी सबकन पढ़ी है, तो फिर समझ आइए ताज़ीर उन्नास इतनी अहम किताब है। लेकिन आप उसको जब समझे ना कभी दरसगाह में, तो आप महसूस फरमाएं कि नौतवी के उलूम कितने अजीब। मैं एक दो बातें अर्ज़ करता हूँ, मसलन मैंने दौरान गुफ्तगू एक बात अर्ज की है कि मौलाना कासिम नौतवी रहमतुल्लाह अलैह फरमान लगे मैं उस नबी का उम्मती हूँ जो अव्वल भी है और आखिर। अब बताओ एक ही नबी अव्वल भी हो वही नबी आखिर भी हो, ये बात समझनी कितनी मुश्किल है। अब मौलाना कासिम नौतवी का जवाब सुनना, फरमाते हजूर नबी ये अव्वल भी हैं और नबी ये आखिर भी हैं। क्या मतलब, हजरत फरमाते हैं आप कागज़ लें, मेरे हाथ को देखें, ये कागज़ है, कागज़ को लें, कागज़ पर आप प्रकार रखें, तो आप एक प्रकार का कोना रखें और दूसरे प्रकार के कोने से आप गोल खत बनाएं। ये जहां आपने पहला कोना रखा है यहां नुक्ता लगा है, इस नुक्ते का नाम है मरकज, ये जो गोल खत बना है इसका नाम है दायरा। ऐसे ही है, ये जो पहले नुक्ता बना है इसका नाम मरकज और गोल खत का नाम दायरा। ये नुक्ता मरकज है, गोल खत ये दायरा है, मरकजे नुक्ता मरकजे दायरा ये बनता पहले है, नजर बाद में आता है। मरकजे दायरा बनता पहले है लेकिन नजर, प्रकार रखी तो बन गया है, नजर कब आएगा, जब प्रकार उठाएंगे ना, और प्रकार उठाएंगे कब, जब दायरा बन जाएगा। तो मरकजे दायरा बनता पहले है, नजर बाद में आता है। फरमाते हैं रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये मरकजे दायरा नबुवत है, हज़रत आदम से लेकर ईसा ये दायरा नबुवत है, तो हजूर पाक अव्वल हैं वजूद नबुवत में, आखिर हैं ज़हूर नबुवत, अव्वल हैं वजूद नबुवत में और आखिर हैं। तो बात समझ आई है कि नहीं, ये है ना नौतवी के उलूम, तो हमारे नबी अव्वल भी हैं और आखिर भी। अब इस पर कितने इश्काल साफ हुए, कितने इश्काल, एक इश्काल सुने, यहूद व नसारा का इतराज़ ये है कि मुसलमानों का दावा है कि जन्नत में पहले हम जाएंगे, और कहते हैं ये दावा करना खिलाफ अदल है। क्यों, इसलिए कि हमने कलमा पढ़ा उस नबी का जो मूसा अलैहिस्सलाम पहले हैं। इस नसारा कहते हैं हमने कलमा पढ़ा उस नबी का जो ईसा अलैहिस्सलाम और पहले हैं, तुमने कलमा उस नबी का पढ़ा जो मोहम्मद रसूलुल्लाह हैं और बाद में हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो जो पहले नबी का कलमा पढ़े वो जन्नत में पहले जाए, और जो बाद वाले का कलमा पढ़े वो बाद में जाए। इसलिए यहूद व नसारा को जन्नत में पहले जाना चाहिए और मुसलमानों को बाद में जाना चाहिए, जबकि मुसलमान कहते हैं नहीं, आज के यहूद व नसारा नहीं, जो वाकयतन यहूद व नसारा उस दौर के हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की उम्मती ईसा अलैहिस्सलाम के जो वाकयतन आले ईमान थे, हम कहते हैं जन्नत में हम पहले जाएंगे और वो बाद। अब सवाल का जवाब आ गया ना, ये खिलाफ अदल नहीं ऐन अदल है। क्यों, जिस नबी का हमने कलमा पढ़ा अगरचे जहूर उनका बाद में है लेकिन नबुवत के एतबार से वजूद उनका मूसा अलैहिस्सलाम से भी पहले है, इसलिए कुछ काल के बाद ही ऐन अदल है, खिलाफ अदल तो है ही नहीं। बल्कि मुझे इस पर एक छोटा सा लतीफ़ा याद आ गया, मूसा अलैहिस्सलाम पहले नबी हैं और हजूर पाक सल्लम आखिरी नबी हैं। रईसुल मुनाज़िरीन हुज्जतुल्लाह फ़िलास हज़रत मौलाना मोहम्मद अमीन काडवी रहमतुल्लाह अलैह एक वाक़िया बतौर लतीफ़ा सुनाया करते थे कि तीन आदमी थे, एक यहूदी, एक ईसाई और एक मुसलमान। ये इकट्ठे सफ़र में जा रहे थे, रास्ते में एक जगह रात को रुके तो इनको एक वहाँ बूढ़ी खातून जहाँ रुके थे उस बूढ़ी खातून ने मेहमान समझ कर एक प्लेट खीर की भेज दी, मुसाफिर लोग हैं तो खाएंगे दुआएं देंगे। तो इन तीनों ने आपस में मशवरा किया एक प्लेट खीर किसी का भी कुछ नहीं बनेगा, ऐसा करें कि इस प्लेट खीर को रख दें और सुबह उठ के खा लें। अब कौन खाएगा,
तुमने कहा रात को ख्वाब देखे, जिसकी ख्वाब सबसे अच्छी हो सुबह उठ के वो खा ले, ये मशवरे में तय हुआ। तो रात उठने प्लेट रख दी और सो गए। सुबह जब उठे तो अब कहा भाई यहूदी पहले ख्वाब ये सुना है, चूंकि ये पहले नबी का उम्मती है ना, पहले ये सुना है। तो यहूदी ने ख्वाब बयान की कि रात को मैं सोया हुआ था तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि हज़रत मूसा अलैहि सलाम तशरीफ़ लाए तो मुझे फरमाया उठो तुम्हें कोहे तूर दिखाएं जहाँ पर मैं अल्लाह से बातें करता था, तुम्हें वो मदीन दिखाएं जहाँ मैंने शादी की थी, तुम्हें वो जगह दिखाएं जहाँ मैं बकरियाँ चराता था। तो कहा यार ज़बरदस्त तेरी तो ख्वाब है। तो फिर दूसरा उठा, अब तू सुना भाई ईसा अलैहि सलाम का जो उम्मती है, उसने कहा मैं रात सोया था तो ईसा अलैहि सलाम तशरीफ़ लाए तो मुझे उन्हें फरमाया कि चलो मैं तुम्हें बैतुल्लाह दिखाऊँ जो मेरी जाय पैदाइश है, तुम्हें वो खजूर दिखाऊँ जिस तरह जहाँ से मेरी अम्मी मरियम खजूरें खाती थी, वो तुम्हें बैतुलमक़दस का मेहराब दिखाऊँ जहाँ पर मेरी माँ रहती थी। उन्हें कहा बड़ी ज़बरदस्त ख्वाब है। मुसलमान से कहा तुम बताओ। उसने कहा रात को मैं सोया हुआ था तो हजूर अक्रम सल्लम तशरीफ़ लाए तो मुझे फरमाया कि मूसा अलैहिस्सलाम आए थे वो यहूदी को सैर कराने के लिए ले गए हैं, ईसा अलैहिस्सलाम आए थे वो ईसाई को ले गए हैं, तू पुत्र उठ के खीर खा ले, तू बेटा उठ के खीर खा ले। तो मैंने उठ के खीर खा ली। अब जाहिर है तहरुल कादरी की तरह खाबे पिराने का मकसद तो माल हासिल करना था ना, तहरुल कादरी की तरह खाबे क्यों हासिल किए, माल हासिल करना था ना। तो जब इतनी झूठी ख्वाब सुना के खीर ही खानी है तो उसने कहा सीधी खीर ही खा लें बस जान छूटे पर। तो उसने कहा मेरे नबी ने कहा उठ के खीर खा लो, तो मैंने उठ के खीर खा ली है, इसलिए खा के फिर सो गया मैं दोबारा। हजरत फरमाते थे कि हमारे नबी अव्वल हैं वजूद नबूवत में और आखिर हैं ज़हूर नबूवत। ये आप देखें मौलाना कासिम ननौतवी रहमतुल्लाह अलैह का कैसा जी फलसफा और बात को समझाते कैसे। अच्छा मौलाना कासिम ननौतवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जब बेटा कासिम फौत हुआ है ना, जहन में बेटा जब कासिम फौत हुआ तो मुशरिकीन मक्का ने कहा कि अब इनका मिशन नहीं चलेगा। क्यों? अमूमन ये है कि बाप का मिशन बेटा लेकर चलता है, जब बेटा फौत हो गया तो मिशन कैसे चलेगा। इस पर अल्लाह पाक ने फरमाया मा कान मुहम्मद उन अबा आहद मिर रिजालिकुम, तुम्हारी ये बात तो ठीक है कि मेरे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बेटा कोई बालिग नहीं हुआ, नाबालिग थे और फौत हो गए, लेकिन अगली बात सुनो वलाकिर रसूल अल्लाह, ये बड़ी समझने वाली बात है, व खातमन नबीयीन, मेरा मोहम्मद सिर्फ मोहम्मद नहीं है, ये रसूलुल्लाह भी है और खातमुन नबीयीन भी है। रसूलुल्लाह और खातमुन नबीयीन क्यों फरमाया? मुशरिकीन मक्का का तान और खुशी ये थी कि हजूर का बेटा कोई नहीं तो अब दीन और मिशन लेकर कौन चलेगा। अल्लाह ने फरमाया कि ये रसूल है, क्या मतलब? जो उम्मती होता है उसकी हैसियत औलाद की है और जो नबी होता है उसकी हैसियत बाप की है। तो अगर एक कासिम फौत हुआ तो क्या हुआ, कयामत तक जितने कलमा गो होंगे वो इस मेरे नबी के उम्मती होने की वजह से औलाद हैं, हमने एक बेटा लिया तो अरबों बेटे दे दिए। ये कैसे साबित हुआ? वलाकिर जरा समझना कैसे साबित हुआ, वलाकिर समझे ना, मुशरिकीन ने मुशरिकीन की खुशी का जवाब है कैसे, एतराज का जवाब है कैसे। आगे वह खातमन नबीयीन क्यों फरमाया, जरा ये समझे, खवातमीन क्यों फरमाया? मौलाना कासिम रहमतुल्लाह फरमाते हैं एक खातम का माना आम लोग करते हैं और एक खातम का माना अहले इल्म करते हैं। आम आदमी समझते हैं खातम का माना सिर्फ आखिरी है, खातम का माना सिर्फ आखिरी नहीं है, खातम का माना बिज़ात भी है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिज़ात नबी हैं, बाकी अम्बिया बिल अर्ज़ नबी हैं, पहले नबूवत इनको मिली है और इनकी वजह से नबूवत उनको मिली। इस पर फिर दलाइल हैं, चले कुरान करीम से एक दलील देख लें, एक हदीस मुबारक की देख लें, दलाइल और भी हैं, मैं पूरी बहस नहीं अर्ज कर रहा। कुरान करीम में है वैज अख़ज़ अल्लाहु मीसाकन नबीयीन लमा आतैतुकुम मिन किताबी व हिकमा सुम्मा जाअकुम रसूलुम, पढ़े सुम्मा जाअकुम रसूलुम मुसद्दिकुल लिमा माअकुम, फरमाया अल्लाह ने अम्बिया से मिसाक लिया था कि जब मैं तुम्हें किताब भी दे दूँ हिकमत भी दे दूँ सुम्मा जाअकुम, फिर तुम्हारे पास रसूल आए और उस रसूल की सिफत क्या है, मुसद्दिकुल लिमा माअकुम, उसकी सिफत है वो तस्दीक करे उन किताबों की जो तुम्हारे पास है। अब बात समझना, तो तस्दीक वो करता है जिसके पास उसका इल्म हो, अगर इल्म नहीं होगा तो तस्दीक करेंगे कैसे। बात समझ आ रही है, आपने किताब लिखी है और कहते हैं उस्ताद जी आप इसकी तस्दीक फरमाएं, तो कौन सा उस्ताद तस्दीक करेगा, जो इस फन को समझता है या नहीं समझता, जिसके पास फन का इल्म है या नहीं है वही करेगा। तो कुरान करीम का मुसद्दिकुल लिमा माअकुम कहना इस बात की दलील है कि नबी पाक सल्लम मुसद्दिक होंगे तौरात के,
ये मुसद्दक होंगे इंजील के, ये मुसद्दक हैं जबूर के, ये मुसद्दक हैं सोहफ इब्राहिम के, ये उनके मुसद्दक हैं। तस्दीक तभी करेंगे जब इनके पास इल्म होगा। इससे पता चला हजूर को तौरात का इल्म पहले मिला है, मूसा अलैहिस्सलाम को बाद में मिला है। ईसा अलैहिस्सलाम को इंजील का इल्म बाद में है और रसूलुल्लाह सल्लम को पहले है। जबूर का इल्म रसूलुल्लाह सल्लम को पहले है, हजरत दाऊद को बाद में है। सहीफ़ इब्राहिम इब्राहिम अलैहिस्सलाम का इल्म बाद में मिला, रसूलुल्लाह सल्लम को पहले। ये साबित हो गया। अच्छा आगे चले, हदीस मुबारक में है रसूलुल्लाह सल्लम फरमाया उती तो इल्म अल अव्वलीन वल आखरीन, अल्लाह ने मुझे अव्वलीन का इल्म भी दिया और आखरीन का भी दिया। इल्म अव्वलीन अलग है, इल्म आखरीन अलग है। वो जहाँ इल्म जमा है वो हमारे नबी की ज़ात है। क्या मतलब? एक इल्म बसर है आँख का, एक इल्म समा है कान का, लेकिन इल्म बसर इल्म समा जहाँ जमा होते हैं उसे दिमाग कहते हैं। तो फरमाए इल्म अव्वलीन आखरीन, इनकी हैसियत इल्म समा और बसर की है और हजूर की हैसियत दिमाग की है। दिमाग हो तो बाकी रूम काम करते हैं, दिमाग ना हो तो आंख और कान काम ही नहीं करते। तो हमारे पैगंबर पहले हैं, बाकी रूम बाद में। अच्छा इसके बाद अगली बात समझे जरा, नबी का असल मकाम मकाम इल्म होता है, मकाम अमल नहीं होता। नबी की जो असल शान है वो कौन सी है? शान इल्म। अच्छा आप सारी अहादीस पढ़ें, कुरान सारी हदीस पढ़ें, अल उलमा वरासतुल अंबिया, नबी का वारिस कौन है? आबिदीन को वरासतुल अंबिया फरमाया, हालांकि नबी इबादत तो फरमाते हैं इसमें कोई शक की बात, लेकिन नबी का असल मकाम कौन सा है? मकाम मकाम असल नबी का मकाम मकाम इल्म होता है और इल्म ही की वजह से अमल चलता है। अनुती फरमाते हैं कि नबुव्वत का असल मर्तबा मर्तबा इल्म है और इल्म हजूर को पहले मिला, बाकी अंबिया को बाद में मिला है। इससे पता चला कि हजूर की नबुव्वत पहले है बाकी अंबिया की। अच्छा ये कैसे पता चला? मुसद्दिकुल्ले मा माकुम, आगे लतुमिनुन्ना, लतुमिनुन्ना कौन है? अंबिया बिही, इस ही में कौन है? रसूल, रसूल सल्लम, यानी वो अंबिया हमारे नबी पर ईमान लाएंगे। अब बात समझना, तो हम ईमान लाएंगे हुजूर पर, बाकी अंबिया ईमान लाएंगे हमारे नबी पर। तो बताओ एक ईमान लाने वाला और एक जिस पर ईमान लाया जाए, तो जो ईमान लाए उसका ईमान बाद में होता है और जिस पर ईमान ले उसका ईमान पहले होता है। अगली बात जरा समझना, और जिस पर ईमान लाया जाए उसकी वजह से ईमान मिलता है उसको, जो ईमान लाता है। तो मालूम होता हमारे नबी का ईमान असल है, बाकी अंबिया का ईमान नसल है। बात समझते, हमारे नबी का ईमान और बाकी अंबिया का ईमान, रसूलुल्लाह इनका ईमान नसल है, हमारा ईमान इनका ईमान असल है, हमारा नसल है। वह खातमन नबीन, नबी का ईमान असल है, बाकी अंबिया का ईमान नसल है। असल की हैसियत बाप की है, नसल की हैसियत औलाद की है। खुदा ने फरमाया तो मेरे मोहम्मद की बात क्या करते हो, हमने एक कासम लेके अंबिया को भी इसका रूहानी बेटा बना दिया है और रसूल बना के क़यामत तक आने वाली उम्मत को भी रूहानी बेटा बना दिया है। हमने एक बेटा लिया जिस पे तुम खुश होते हो, मेरा मोहम्मद वो है कि जिसकी औलाद पहले भी है, जिसकी औलाद बाद में भी है। ये ननोतवी के उलूम है। अब नहीं समझ आएगा तो बंदा कहेगा ना कुरान के खिलाफ है, जब समझ आएगा तो फिर बंदा उसमें आशिश करता है। मैं सिर्फ समझा रहा था हज़रत को खुदा ने कैसे उलूम अता फरमाया, बंदा यकीन करे तसव्वुर भी नहीं कर सकता। मैं तीसरी और आखिरी बात क्या कर बात खत्म कर, मौलाना कासिम नौतवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, आप हयात में एक सिर्फ एक बात अर्ज करता हूँ, मौलाना कासिम नौतवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, तवज्जो रखना, ये तो आपने सुना है ना कि मौलाना का फलसफा ये है कि नबी की मौत सातरे हयात होती है और उम्मती की मौत मुजीले हयात होती है। हंस पड़ा, जब मसला हयात शुरू होता है लोग दाएं बाएं देखते हैं क्या शुरू हो गया, यानी उम्मत का इजमाई अकीदा है और ताजुब शुरू हो जाता है। हालांकि ताजुब की बात है इसमें, देख खत्म नबूत पर आपको ताजुब नहीं हुआ, इस पर बात सच ये क्या शुरू हो गया भाई? उम्मत का इजमाई अकीदा है, देवबंद का मदरसा है किसी और का, ये मदरसा देवबंद का, मौलवी देवबंद का, तलबा देवबंद के, चंदा देवबंद का, सारा कोई देवबंद का, लेकिन अकीदा देवबंद का ना हो ये कैसे हो सकता है? ये तो अल्लाह इनको जज़ाए ख़ैर अता फरमाए, इनका इनके वालिद का मैं पहले कहता था इनका मिजाज है कि मसलक के उनवान पे खुली खुली ये बात करते हैं। अल्लाह मौलाना हक्कानी साहब को जज़ाए ख़ैर अता फरमाए। नबी की मौत सातरे हयात है, उम्मती की मौत क्या मतलब? उम्मती पर मौत आए तो हयात ख़त्म हो जाती है, नबी पर मौत आए तो हयात छुप जाती है। मैं इस पर अगर पूरी बात करूँ ना खुदा गवाह दो एक डेढ़ दो घंटा तो लग जाने इस मसले को समझाने के लिए। मौलाना नौतवी समझाना क्या चाहते हैं, ये ऐसी बात क्यों फरमा रहे हैं?
अजीब उन्होंने इस पर गुफ्तगु फरमाई है, मैं सिर्फ एक दो बात अर्ज करूँ तो मौलाना ने कहाँ कहाँ से इस्तदलाल की है। मौलाना फरमाते हैं हदीस मुबारक में है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि हम अम्बिया हैं, नहनु माशरुल अम्बिया, हम अम्बिया हैं और नबी का कोई वारिस नहीं होता, है ना, नबी का कोई वारिस ला नूरिस। क्यों? वजह फरमाते हैं विरासत तब होती है जब माल मिलक से निकले। विरासत कब? जब माल मिलक से, तो जब नबी में हयात के कल्ब में आसार बाकी हैं, मिल्क से माल निकला ही नहीं है तो बाद में लोग वारिस बनेंगे कैसे? समझ आई? उम्मती यानी नबी के अहलो अयाल का नबी का वारिस न होना इस बात की दलील है कि कल्ब अथर में हयात मौजूद है। अगर हयात न होती तो बताओ, हयात न होती तो विरासत चलती ना, क्योंकि कल्ब में हयात मौजूद है, माल का मिल्क बाकी है तो विरासत चलेगी कैसे? आगे समझे, मा तरकना फहुआ सदकतुन। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि जो माल हम छोड़ देते हैं वो माल सदका। फरमाते हैं माल सदका बनता है इस बात की दलील है कि नबी के कल्ब में हयात मौजूद है। क्यों क्यों? तवज्जो रखना, फरमाते हैं सदका बनता ही तब है जब बवक्ते तसद्दुक मुसद्दिक जिंदा हो। बवक्ते तसद्दुक मुतसद्दिक, अगर सदका देने वाला जिंदा ही नहीं है तो सदका बनेगा कैसे? हजूर जो माल छोड़े वो सदका बनता है इस बात की दलील है कि सदका बन रहा है क्योंकि नबी के कल्ब में हयात मौजूद है। हयात ना होती तो सदका बनता कैसे? मौलाना के उलूम समझे। अगर ये फलसफा न माने ना, इस पर बहुत इश्काल आते हैं, बहुत ज्यादा। मौलाना फरमाते हैं कि नबी पाक सल्लम और हदीस में मौत के लिए कब्ज़ का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ। कौन सा? कब्ज़ का। और कब्ज़ के दो माने होते हैं, नंबर एक खुरूज, नंबर दो ना, कब्ज़ के दो माने होते हैं, कभी होता है कब्ज़ का माना खुरूज, कभी होता है कब्ज़ का माना हब्स। इधर देखें, ये मेरे हाथ में घड़ी मौजूद है, मैं कहता हूँ बसत तो ये दी, क्या माना है इसका, क्या माना है? मैंने हाथ फैला दिया, कब्ज़ तो ये दी, बंद कर, तो ये कब्ज़ बस्त के मुकाबले में है ना, इसका माना हब्स है, ये अख्ज़ है, पहले फैला था अब सिमट गया, इसे हब्स कहते हैं ना। तो ये कब्ज़ का माना क्या होता है? हब्स। और कब्ज का एक माना हब्स नहीं होता है, कब्ज का माना होता है खुरूज। इधर आओ, तुझे कुछ नहीं कहता, इधर आओ बाबा, नशे पे, ये देखो मैंने इनसे, इधर आओ, टोपी ले ली, ये मैंने टोपी ले ली, ये टोपी किन की, इनकी है या मेरी है, किसके पास है? इनके कब्जे से निकली, मेरे कब्जे में आ गई, इसे कहते हैं खुरूज। इनके कब्जे से निकल गई तो खारिज हो गई ना। अब कब्ज का माना क्या है? खुरूज। तो कब्ज का एक माना है हब्स, एक कब्ज का माना है खुरूज। तवज्जो रखना, मौलाना कासिम ननौतवी को कब्ज के दोनों माने आते हैं तो दो माने अलग किए, बात समझे। फरमाते हैं जब उम्मती पर मौत आती है तो खुरूज रूह है, जब नबी पर मौत आती है तो फिर हब्स रूह है। उम्मती पर मौत आए तो रूह निकल जाती है, ये भी ठीक है, जैसे मैंने टोपी इनकी ले ली है, और नबी पर मौत आए तो रूह सिमट जाती है, जैसे मैंने समेटा है तो यूं रूह सिमट के कल्ब अथर में आ जाती है। वो ये नहीं कहते नबी पर मौत आती नहीं है, नबी पर मौत आई है, लेकिन नबी की मौत हब्से रूह और उम्मती की मौत खुरूजे रूह। तो कब्ज के माने दोनों हदीसों में मौजूद हैं, तो मौलाना ने कौन सा गलत माना बयान किया? वो बात समझ आ गई। मैंने कहा चले फिर कभी आए ना तो मैं इंशाल्लाह तब मुफस्सल इस पर बात करूंगा, अगर आपका सुनने का शौक हुआ तो। वरना जी साढ़े हमारे मदद से क्या मसला शुरू कर दिया, वो तुम्हें तो शुक्र करना चाहिए कि मसला समझाने वाला मिले ना, उस पर देखे कोई मुनाजरा तो नहीं हो रहा ना, कोई चैलेंज तो नहीं हो रहा, कोई फतवे तो नहीं लग रहे, इल्मी दरसगाह में मसला समझाने में क्या अर्ज है? मसला समझे, उस मसले पर इश्काल आप चिट्ठे लिखे, और जब मसला समझ आ जाए फिर उसको कबूल फरमा लें, इसमें कोई लड़ाई की बात तो नहीं है, अपनी दरसगाह बंदा समझाता है। और इस मैं इस बात इस पर ख़त्म करूँ, मैंने कहा यह बात ना होना, इतने इश्काल आते हैं आप जवाब दे नहीं पाते। अच्छा मुझे बताएं, जब नबी दुनिया से चला जाए तो नबी की बीवी से उम्मत निकाह कर सकती है? क्यों बताए ना, क्यों नहीं, कोई दलील मुझे दे क्यों, मैं अगली बात फिर कर दूं, क्यों? इसलिए कि नबी की बीवी उम्मत की माँ है, यही है। अच्छा ये बताएं कि माँ जिस्मानी है रूहानी, उस्ताद फौज हो जो उसकी बीवी से निकाह कर सकते हैं? जी कर सकते हैं, क्यों? वो रूहानी माँ नहीं है जी? जी चलो एक मैं पहले एक साफ कर लूँ फिर दूसरी शुरू करते हैं, बात समझे ना।
अगर आप कहते हैं रूहानी है तो रूहानी मात उस्ताद की बीवी भी है, शेख की बीवी भी है, उससे फिर क्यों है? अच्छा, बास कहते हैं नहीं जी, इसलिए नबी की बीवी से निकाह नहीं कर सकते कि नबी जिंदा है, इसलिए नहीं कर सकते। अच्छा, इस पर इश्काल है, शहीद जिंदा है मुर्दा है? शहीद की बीवी से कर सकते हैं, तो फिर जिंदा से क्या है, फिर शहीद से कैसे निकाह होगा उसकी बीवी से? देखें, फलसफा खत्म हो गया ना हमारी, दो वजह कुतुब में है, दोनों वजह खत्म हो गई। हमारे यहाँ पैगंबर की बीवी से निकाह न होने की वजह दो है, दोनों खत्म हो गई। तवज्जो रखना, अब जरा बानी दारुल देवबंद का फलसफा समझ, फिर देखे इश्काल कैसे साफ होता है। मौलाना ननौतवी क्या फरमाते हैं, जब नबी पर मौत आती है तो रूह पूरे जिस्म से कल्ब अतर में सिमट जाती है, और जब शहीद पर मौत आती है तो रूह जिस्म से निकल जाती है, निकल गई फिर इआदा हुआ तो हयात मिली है। तो जब शहीद की रूह जिस्म से निकल गई है तो शहीद पर तो मौत आ गई ना, और मौत भी तमाम अज्जा पर आ गई ना, शहीद की बीवी तो निकाह से निकल के बेवा बन गई ना। अब जब शहीद को जिंदगी मिली है, उसकी बीवी निकाह में थी नहीं, अब तो निकाह कर सकते हैं, लेकिन पैगंबर की रूह जब सिमर के कल्ब अथर में आई है तो नबी की बीवी निकाह से निकली कैसे, अभी कल्ब में हयात तो मौजूद है, इसलिए शहीद की बीवी से निकाह होता है, पैगंबर की बीवी से निकाह नहीं होता। कल्ब अथर में हयात की वजह से बीवी का उनसे निकाह अभी ताल्लुक बाकी है, इसलिए पैगंबर की बीवी का जब निकाह से निकली नहीं है तो निकाह होगा कैसे बाद? तो मौलवी का फलसफा छोड़े, फिर मसला हल करें। मैं इसलिए कभी उलमा से कहता हूँ हमें गालियां मत दें, हमसे मसला समझें, हमारी बात तो सुने ना, अगर बात गलत हो मुस्तरद फरमाए। ये तो अल्लाह इनको जजाय खैर अता फरमाए कि इनका हमसे ताल्लुक इतना अच्छा है कि खुशी से कबूल फरमाते हैं, हमें सुनते नहीं है, बगैर सुने कह देते हैं। बहुत शरारती है, फिरका वरीयत फैला रखी है, इसमें कौन सी फिरका वरीयत है? मौलाना ननौतवी के उलूम को समझना और फिर समझाना, ये कोई हर्ज की बात तो नहीं है ना, या उनको बानी कहना छोड़ दें या इमाम कहना छोड़ दें, और अगर मानते हैं तो उनके नजरियात भी हम कबूल करें। अल्लाह में बात समझने की तौफीक अता फरमाए। मैंने तीन बातें सिर्फ समझाई हैं कि मौलाना कासिम नौतवी रहमतुल्लाह उलूम समझे। अब देखा हमारे अकाबिर के उलूम कितने, इसलिए मैं एक जुमला कहकर बात खत्म करता हूँ। जिस शख्स ने अकाबरीन उलमाए देवबंद के उलूम को नहीं पढ़ा, तवज्जो रखें, या पढ़ा है और नहीं समझा, वो कहता है आखिर ये भी तो इंसान थे, इनसे गलती नहीं हो सकती। तवज्जो रखना, जिसने अकाबरीन उलमाए देवबंद के उलूम को नहीं पढ़ा, या पढ़ा है और नहीं समझा, वो कहते हैं आखिर ये भी तो इंसान थे, इनसे गलती नहीं हो सकती। और जिसने अकाबरीन उलमाए देवबंद के उलूम को पढ़ा है और पढ़ के समझा है, वो कहते हैं यही इंसान थे। क्या कहते हैं, दोनों में फर्क है कि नहीं? जिसने पढ़ा नहीं है समझा, वो कहते हैं आखिर ये भी इंसान थे, और जिसने पढ़ा और समझा वो कहते हैं यही इंसान थे। अल्लाह हमें नाकाबिलीन उम्मत पर एतमाद करने की तौफीक अता फरमाए। उलाएक आबाई फजीनी बिमिस्लिहिम इज़ा जमातना या जरीरुल मजामियु, इतनी तो सब तलब जानते हैं। उलाएक आबाई फजीनी बेमिसलिम इज़ा जमातना या जरीरुल मजामियु, ये हमारे आबा अजदाद थे, इन जैसे हैं तो ला कर देखो। मैं इस पर अगला, मैं इससे भी अगला जुमला कहता हूँ, आपने एक शेर सुना, मैं इससे अगला जुमला कहता हूँ। कहते हैं लैसल फता मैं यकूल काना भी अलफता मैं यकूल अनजा, नौजवान वो नहीं हो तो कहते मेरा बाप बहुत बड़ा पहलवान था, नौजवान जो कहते हमसे कुश्ती करो हम पहलवान, हम कहते हैं ननौतवी को छोड़ो हमसे बात करो, बात समझ आई, हमसे इतना काफ़ी नहीं है। लैस अलफता मैं यकूल काना भी अलफता मैं यकूल अनजा, वो मर्द नहीं जो कहता मेरा बाप पहलवान था, मर्द वो कहता है भी हमसे बात करो, हम हैं तुम्हारे पास बात करने के लिए, हमसे बात नहीं करते, दायम है प्रोपोगंडा करते हैं। अल्लाह हम सबको शरूर से महफूज रखे, काफ़ियत के साथ दीन की खिदमत की तौफीक अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूली व अला आलि व सहाबी अजमाइन। या अल्लाह हम सबको इल्म नाफ़े अमल साले रिस्के वास्ते तैयब अता फरमा, इस इदारे को ज़ाहरी और बातनी तरक्या अता फरमा। या अल्लाह मौलाना के लिए इसको सदका जारिया बना दे। अजमाइन बिरहमतिक। बाकी भाई आप साथ ही लेना चाहिए।